फिर दोस्तों यहाँ पे हम समझने की कोशिश करेंगे, आपके लिए एक अच्छी चीज़ लाया हूँ, सेंसर एंड इग्निशन चैलेंजेस के बारे में बात करेंगे। ये क्या होता है, तो इसके लिए हम देखते हैं सबसे पहले रोल ऑफ सेंसर इन VSX बाइक्स में बात करेंगे, यानी जो सेंसर्स का क्या रोल होता है VSX बाइक में। तो पहला यहाँ पे बताया गया है सेंसर टाइप इन VSX बाइक, यानी कितने प्रकार के सेंसर होते हैं VSX बाइक में। तो VSX बाइक यूज O2 यानी कि ऑक्सीजन सेंसर, MAP यानी मैनिफोल्ड एब्सोल्यूट प्रेशर sensor and TPS throttle position sensor to optimizing combustion and reduce emission effectively। तो दोस्तों ये सब सेंसर लगे हुए हैं, जैसा कि मैंने आपको पीछे ही बताया था। ऑक्सीजन सेंसर है, ये अपना स्टेपर मोटर है, ये अपना फ्यूल इंजेक्टर है, ये अपना TMAP सेंसर है और ये अपना TPS है। तो ये सभी सेंसर लगे रहते हैं जिससे क्या आपका मिनिमाइज आपका क्या कर सके, पॉल्यूशन जो एमिशन निकलता है उसको मिनिमाइज किया जाए, इसीलिए BS6 गाड़ी लाई गई थी। फिर हम यहाँ पे देखते हैं ECU एंड रियल टाइम डेटा, यानी ECU और जो करंट में क्या चल रहा है, यानी लाइव क्या चल रहा है, वो कैसे होता है प्रोसेस, उसके बारे में देखते हैं। सेंसर प्रोवाइडिंग रियल टाइम डेटा टू द ECU विच आर जस्ट फ्यूल इंजेक्शन एंड इग्निशन टाइमिंग प्रिसाइसली। यानी दोस्तों जो सेंसर होते हैं, फॉर एग्जांपल ये सेंसर ऑक्सीजन सेंसर, ये क्या करेगा, एग्जॉस्ट के अंदर कितनी गैसेस जा रही हैं, कितना ऑक्सीजन है ना, कितना फ्यूल का क्वांटिटी बर्न हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है, ये डेटा किसको देगा, ECU को। तो ECU क्या करेगा, इसको यहाँ से वोल्टेज मिला, इसने क्या करा, वोल्टेज पढ़ के उसने देखा कि अच्छा इतनी यहाँ पे गैसेस जा रही है और इतना ऑक्सीजन है एग्जॉस्ट के अंदर। तो उसी हिसाब से ये क्या करेगा, फ्यूल इंजेक्टेड टाइमिंग को क्या एडजस्ट कर देगा और अपना इग्निशन टाइम भी एडजस्ट कर देगा ECU के द्वारा। तो ये एक तरीके से ब्रेन है ECU का। ECU जो बोलते हैं वो ब्रेन होता है, जैसे इंसान का ब्रेन है, सेम गाड़ी का ब्रेन ECU है। तो इस तरीके से ये काम करता है ECU। फिर हम देखते हैं सेंसर माल फंक्शन इफेक्ट्स के बारे में बात करेंगे, यानी सेंसर में माल फंक्शन जब आता है तो क्या क्या इफेक्ट्स रहते हैं सेंसर की वजह से। तो सेंसर फॉल्ट ट्रिगर ECU इग्निशन ब्लॉक कॉजिंग चेक इंजन लाइट एंड स्टार्टिंग ECU बाइक। यदि दोस्तों आपकी गाड़ी में यदि कोई सेंसर फेल हो गया है तो क्या होगा, आपका चेक लाइट जो होती है गाड़ी में, आप देखोगे MI लाइट बोलते हैं, बहुत से उसको इंजन चेक लाइट बोलते हैं, बहुत से माल फंक्शन लाइट बोलते हैं, वो क्या होगा, ऑन हो जाएगी, क्योंकि इंजन सेंसर ने बताया कि भाई मैं काम नहीं कर रहा हूँ, तो कुछ दिक्कत है मेरे अंदर। तो इस रूप में क्या है, ECU क्या करता है, उस लाइट को चेक लाइट जलाए, तो आप जो कस्टमर होता है, जो राइडर होता है, उससे पता लग जाता है हाँ मेरी गाड़ी में कुछ समस्या है, मुझे इस गाड़ी की जाँच करवाने की ज़रूरत है। तो जिसकी वजह से गाड़ी में आपकी में स्टार्टिंग समस्याएं आ जाती है। तो फिर करना क्या चाहिए आपको, तो प्रोफेशनल डायग्नोसिस एंड मेंटेनेंस, यानी आपको एक अच्छे तरीके से गाड़ी को डायग्नोस करना है, उसका रख रखाव करना है। कैसे करोगे, डायग्नोसिस सेंसर फॉल्ट रिक्वायर्ड OBD स्कैनर एंड प्रोफेशनल सर्विसिंग टू मेंटेन सेंसर एक्यूरेसी। तो आपको क्या है, एक अच्छे जो टेक्नीशियन हैं उनके पास जाना है, आपके जो भी नियरेस्ट हो, वहाँ पे जाके वो OBD जो स्कैनर होता है उससे कोड जांच करेगा क्या DTC कोड आ रहा है, तो उसके अगेंस्ट ही वो क्या है, इस पे गाड़ी पे काम करेगा और जो आपकी समस्या होगी वो हल कर देगा। फिर हम समझेंगे यहाँ पे हम देखेंगे स्पार्क प्लग एंड इग्निशन सिस्टम मेंटेनेंस, यानी स्पार्क प्लग और इग्निशन सिस्टम है वो कैसे काम करता है, तो वो समझने की कोशिश करेंगे, उसका रख रखाव कैसे करना चाहिए। तो पहला यहाँ पे बताया गया है स्पार्क प्लग फंक्शन एंड इशूज के बारे में बताया गया, यानी स्पार्क प्लग का कार्य क्या है और उसमें समस्याएं क्या क्या आती हैं। तो स्पार्क प्लग इग्नाइट एयर फ्यूल मिक्सचर, यानी दोस्तों जो स्पार्क प्लग है वो क्या करता है कि चिंगारी छोड़ता है कम्बसन चैम्बर, जिससे क्या होता है जो एयर फ्यूल का जो मिक्सचर आया हुआ होता है उसमें क्या है, आग लग जाती है। फिर क्या होता है, डिपोजिट ऑफ मॉइस्चर कैन रिड्यूस स्पार्क एफिशिएंसी एंड कॉज स्टार्टिंग फेलियर, यानी दोस्तों यदि यहाँ पर आपका मॉइस्चर जम जाएगा स्पार्क प्लग के ऊपर, मे बी वो ऑयल की वजह से हो सकता है, ऑयल इंजन खपत करेगा तब भी मॉइस्चर जमेगा ऑयल का, या हो सकता है मे बी खराब क्वालिटी का पेट्रोल यूज़ करोगे तब भी यहाँ पे मॉइस्चर जमेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, आपकी गाड़ी में स्टार्टिंग समस्याएं आ जाएंगी। तो ऐसा आपको नहीं करना है, हमेशा अच्छा मैकेनिक से आप अपनी गाड़ी को सर्विस कराओ जिससे कि आपको ये समस्या ना आए।
फिर यहाँ पे हम समझते हैं इंस्पेक्शन एंड रिप्लेसमेंट गाइडलाइंस के बारे में बात करेंगे। इंस्पेक्ट स्पा प्लग एवरी 10,000 to 12,000 यानी 10 से 12 किलोमीटर एंड रिड्यूस इफ वन और डैमेज टू इंश्योर प्रॉपर इंजन स्टार्टिंग। यानी दोस्तों ये फिलर गेज है, ओके, इसके द्वारा आपको कैसे गैप चेक करना होता है स्पा प्लग का। तो आपको हर 10 से 12 किलोमीटर स्पा प्लग चेंज करना ही करना है, चाहे आपकी गाड़ी का स्पा प्लग कितना भी अच्छा काम कर रहा हो या वो उतनी चल चुकी है, तो आपको चेंज करना ही है। क्या होता है, इसका एक सेल्फ लाइफ होती है, उस सेल्फ लाइफ के बाद क्या होता है, गाड़ी की इफिशियंसी कम हो जाती है। आप काम तब भी करेगा, यदि आप 10 से 12 किलोमीटर में नहीं चेंज करोगे, ये 20,000 भी चलेगा, 30,000 भी चलेगा, पर जो इसकी कार्य क्षमता होती है वो सही से नहीं होती, सही से एयर फ्यूल को नहीं जलाता है। ये हम अपनी उभरी हुई आंखों से देख नहीं सकते, बट एक्चुअल में जो इसकी सेल्फ लाइफ है, जो R&D टीम ने डिसाइड किया है कि इसको 10 से 12 में ही चेंज कर देना चाहिए, जिससे कि आपकी गाड़ी का स्पार्क अच्छा रहे, जिसकी वजह से आपको अच्छा माइलेज मिलता है, स्टार्ट में समस्याएं नहीं आती हैं और आप एक ब्रेक डाउन थ्रू गाड़ी आप राइड करते हो अपनी को। फिर हम बात करेंगे यहाँ पर इग्निशन कॉयल एंड वायरिंग मेंटेनेंस के बारे में बात करेंगे, यानी इग्निशन कॉयल और वायरिंग का मेंटेन रख रखाव कैसे करना चाहिए। तो चेक इग्निशन कॉयल एंड वायरिंग फॉर कंटिन्यूटी एंड आइसोलेशन टू इंसुलेशन टू प्रिवेंट इंटरमिटेंट स्टार्टिंग ट्रबल। कभी कभी दोस्तों क्या होता है, ये जो आपकी इग्निशन कॉयल होती है, कैप होती है, शॉर्ट कर जाती है, ये वायर भी कभी घस जाती है, जिसकी वजह से क्या है, करंट लीकेज होता है, जिसकी वजह से भी गाड़ी की स्टार्ट समस्या बनी रहती है। तो हमेशा आपको इग्निशन कॉयल और इसके वायरिंग जो होती है वो लूज ना हो और कहीं से स्पार्क ना हो रहा हो, जिसकी वजह से क्या है, आपकी गाड़ी की समस्याएं बनी रहती हैं। तो आपको ये चेक करना है। फिर हम देखते हैं प्रिवेंटिव केयर बेस्ट प्रैक्टिस, यानी आपको इस रख रखाव के लिए कुछ आपको जरूरी चीज़ें क्या ध्यान रखना चाहिए। यूज रिकमेंडेड स्पा प्लग एंड अप्लाई प्रॉपर टॉर्क ड्यूरिंग इंस्टॉलेशन टू अवॉइड थ्रेड डैमेज एंड इंश्योर लॉन्गेबिलिटी। यानी दोस्तों जब आप स्पा प्लग रिप्लेस करते हो, ज़्यादातर लोग, मैक्सिमम लोग मैं बोल रहा हूँ, इंडिया में 99% लोग कोई टॉर्क रिंच यूज नहीं करता है, बिना टॉर्क रिंच के स्पा प्लग को टाइट कर देता है, जिसकी वजह से होता क्या है, हेड के जो थ्रेड होते हैं वो धीमे धीमे डैमेज होने लग जाते हैं। आपने देखा भी होगा बहुत सी जगह ओवर टाइट करने की वजह से कभी प्लग टूट गया हेड के अंदर, कभी स्पा प्लग ही टूट गया, तो लोग काफ़ी चीज़ उसको खोलते हैं, खराद के पास ले जाते हैं। तो ये सब इसीलिए होता है, तो हमेशा टॉर्क रिंच यूज़ करो। इसका जो स्पा प्लग का टॉर्क है वो आपका 15 से 20 Nm के बीच में दिया गया है, तो इसी टॉर्क पर आप टाइट करो, जिससे कि प्रॉपर टाइट रहे और आपका थ्रेड भी डैमेज ना हो। तो फिर हम आगे भी समझेंगे। उम्मीद है मुझे दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वास्तव में वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और दूसरों के साथ शेयर भी करें और कमेंट करके बताएं आपने इस वीडियो में नया क्या सीखा।